हेलो गाइस, वेलकम बैक टू मॉडेक्स कंप्यूटर्स। मेरा नाम है सार्थक। इस वीडियो में गाइस हम लोग देखेंगे एक 1.64 लाख रुपीस का, वैसे तो ये 1,64,000 रुपए का पीसी बिल्ड है, तो आप इसको कह सकते हो कि ये 1.6 लाख, इसको मैं एवरेज करके आपको बता रहा हूं कि अगर आपका बजट लगभग 1,60,000 रुपए के आसपास में है तो आप भाई ये पीसी बिल्ड कर सकते हैं। तो सभी चीजों के बारे में बात करेंगे। सो गाइस वीडियो एंड तो देखते रहना। सबसे पहले गाइस आपको बताते हैं कि इस पीसी बिल्ड को ऑर्डर करा है नितिश जी ने, जो कि हैं भाई बिहार से। वहां पर गाइस हम लोग इस पीसी को शिप करेंगे। बाकी ऑल ओवर इंडिया हम लोग डिलीवर करते हैं। आप कहीं पर भी रहते हैं, आपके घर पर आपका पीसी पहुंच जाएगा। स्क्रीन पर आपको हमारे कॉन्टैक्ट नंबर देखने को मिल जाएंगे। कॉल व्हाट्सएप के थ्रू आप हमको रीच आउट कर सकते हो एंड हमारी सेल्स टीम आपको अच्छी तरीके से गाइड कर देगी आपके बजट, आपके रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से कौन सा पीसी बिल्ड आपको कराना चाहिए। इसके अलावा गाइस हमारी वेबसाइट है modexcomputers.com। वहां पर जाओगे भाई कस्टम पीसी एंड प्रीबिल्ड पीसी एंड गेमिंग पीसी तीनों ही ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। कस्टम पीसी फुली कस्टमाइजेबल है, तो आप वहां पर जाकर के अपने हिसाब से पार्ट्स को सिलेक्ट करके डायरेक्टली वेबसाइट से भी ऑर्डर प्लेस आप लोग कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस हमारे ऑफलाइन स्टोर है यार नेहरू प्लेस के अंदर, एक तो दिल्ली के अंदर और दूसरा है भाई लखनऊ के अंदर। तो अगर आप लखनऊ के आसपास वाले रीजन से है तो आप वहां जाके पीसी बिल्ड करा सकते हैं, या फिर आप दिल्ली वाले हमारे स्टोर से भी जाकर के अपने पीसी बिल्ड को करवा सकते हैं। एड्रेस, गूगल लोकेशन लिंक, सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने को मिल जाएगा। अब सबसे पहले गाइस बात कर लेते हैं यहाँ पर हमारे प्रोसेसर के बारे में। प्रोसेसर भाई हमने यहाँ पर यूज करा है इंटेल की तरफ से कोर अल्ट्रा 5 245K प्रोसेसर, 14 कोर एंड 14 थ्रेड्स के साथ मिलने वाला काफी बेहतरीन सीपीयू यहाँ पर हो जाता है, जिसमें से कि 6 परफॉर्मेंस कोर एंड 8 एफिशिएंसी कोर्स हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। अल्ट्रा सीरीज में आ जाता है, सो दैट्स वाई काफी ज्यादा पावर एफिशिएंट है। एआई वर्कलोड के हिसाब से काफी ज्यादा अच्छा है और प्राइसिंग के हिसाब से डेफिनेटली काफी अच्छी वैल्यू फॉर मनी ये प्रोसेसर भाई हमें यहाँ पर ऑफर ये कर देता है। बाकी बात कर लेते हैं इसके साथ में जो मदरबोर्ड गाइस हमने यहाँ पर पेयर करा है, ये आ जाता है हमारा MSI की तरफ से उनके प्रो लाइनअप के अंदर Z890A वाईफाई मदरबोर्ड, जो कि Z890 सीरीज के अंदर आने वाला काफी बेहतरीन मदरबोर्ड यार यहाँ पर MSI की तरफ से। प्लस भाई वाईफाई 7 इजी DIY फीचर्स सारे हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। ब्लूटूथ की फंक्शनलिटी भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ओवरऑल काफी बढ़िया रहेगा यहाँ पर ये मदरबोर्ड 245K के हिसाब से। इनफैक्ट अगर बाद में अपग्रेड करके अल्ट्रा 7 अल्ट्रा 9 भी लगा लेते हैं तो भी दिक्कत नहीं आएगी, बढ़िया रहेगा एकदम। एंड बाकी बात करते गए अब यहाँ पर हमारे लिक्विड कूलर के बारे में। सो लिक्विड कूलर गाइस हमने यहाँ पर यूज करा है MSI की तरफ से उनका MAG A13360 वाइट लिक्विड कूलर, जो कि कोर लिक्विड सीरीज के अंदर आने वाला काफी बेहतरीन यार है यहाँ पर। और आपको बता देते हैं कि भाई ये जो लिक्विड कूलर है, वैसे तो देखो 240 mm भी इनफ रहता है 245K के हिसाब से, बट स्टिल उन्होंने 360 लिया कि बाद में इन फ्यूचर अल्ट्रा 7 अल्ट्रा 9 कुछ करते तो दिक्कत ना आए। हालांकि ये कूलर अप टू अल्ट्रा 7 आराम से हैंडल करता है। अल्ट्रा 9 हाँ थोड़ा सा हॉट रन कर सकता है इस कूलर के ऊपर, क्योंकि थोड़ा सा एंट्री लेवल वाला ही कूलर है ना, एकदम जैसे इनका i360 करके कूलर आता है तो वो बहुत ज़्यादा उस लेवल का कूलर है कि वो अल्ट्रा 9 वगैरह को हैंडल करेगा। बाकी अल्ट्रा 7 तक ये कूलर भाई बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। बाकी बात करते हैं यहाँ पर हमारी रैम के बारे में। सो रैम भाई हमने यहाँ पर यूज़ करी है T-Force की तरफ से और उनकी डेल्टा RGB DDR5 16GB की सिंगल स्टिक 6000 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर एक लॉक्ड है। व्हाइट वाली रैम स्टिक का हमने भाई यहाँ पर यूज किया है, ब्लैक व्हाइट दोनों कलर्स में आती है। दिस इज व्हाइट वाला वेरिएंट, परफेक्ट रहेगी इस पीसी बिल्ड के हिसाब से। बाकी बात करते गए यहाँ पर हमारे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। ये भाई स्टार ऑफ द शो है। वैसे तो देखो कंट्रोवर्शियल है थोड़ा सा ये ग्राफिक्स कार्ड, बट ये क्यों स्टार है उसके बारे में आपको बताता हूँ। भाई यहाँ पे जो हमने यूज करा है ये है यार MSI की तरफ से उनका RTX 5060 Ti 8GB वाला वेरिएंट, ठीक है। RTX 5060 Ti 8GB है। अभी मैं आऊँगा इसके ऊपर कि क्यों स्टार है। वैसे तो 16GB हम बोलते हैं कि यार वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, डेफिनेटली है। अभी मैं आता हूँ। वैसे स्पेसिफिक वेरिएंट के बारे में बताओ तो ये है MSI की तरफ से उनका Shadow 2X OC वाला वेरिएंट। तो MSI जैसे एक बढ़िया प्रीमियम ब्रांड की तरफ से आ जाता है ये हमारा ग्राफिक्स कार्ड। और प्लस भाई मतलब बेहतरीन तो है ये 5060 Ti आपको भाई 2K पर बहुत बढ़िया गेमिंग करा देगा। अब मैं बात करता हूँ कि ये क्यों, मतलब मैं आपको कह रहा हूँ कि ये स्टार ऑफ द शो है इस पूरे पीसी बिल्ड का। भाई ये जो ग्राफिक्स कार्ड है इस टाइम अगर आप हमारी वेबसाइट के ऊपर चेकआउट करोगे तो सिर्फ 39,990 रुपीज़ का आपको देखने को मिल रहा है। और मैं आपको बता दूं भाई 5068GB जो है वो आपको 38,000 रुपीज के आसपास में मिलता है एज ऑफ नाउ। आपको पता है कि जीपीयू की प्राइस थोड़ी ऊपर हुई थी, रैम एसएसडी तो आपको पता ही है कि भाई महंगा हुआ था, जीपीयू भी महंगा हुआ है, बट भाई 5060 जो ग्राफिक्स कार्ड है वो भी महंगा हुआ है। बट ये ग्राफिक्स कार्ड हमने एक अच्छी सी डील भाई यहाँ पर MSI के साथ में बैठ करके बनाई, जिसमें कि ये ग्राफिक्स कार्ड मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ अपनी वेबसाइट के थ्रू
बहुत बेहतरीन प्राइस के ऊपर, मतलब नीतीश भाई ने तुरंत लपक लिया भाई इस पीसी बिल्ड के साथ में ये ग्राफिक्स कार्ड। और मैं आपको बता रहा हूँ भाई, ये इनकी पूरी ऑर्डर शीट होती है हमारे यहाँ जो कि जनरेट होती है। सो 5060 Ti ये हमने 39,990 रुपीज़ का उनको दिया है। बेहतरीन ग्राफिक्स कार्ड मैं आपको बता रहा हूँ प्राइस पॉइंट के हिसाब से। अब बात ये आती है कि काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि यार 16 GB लो, क्योंकि जो 5060 Ti है ये इतना केपेबल है कि VRAM की हमें 16 GB VRAM की रिक्वायरमेंट है, जो कि मैं मानता हूँ। मैंने इसके पास्ट में भाई टेस्ट भी करे हैं और अपना एक जो दूसरा चैनल है मॉडेक्स टेक, मैंने वहाँ पर भाई रिव्यू भी डाला था 8 GB वर्सेस 16 GB 5060 Ti। क्लियरली भाई 16 GB ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो एक्स्ट्रा VRAM आपको ऑफर करता है। तो बहुत सारे गेम्स के अंदर थोड़ा 8 GB जो है दिक्कत दे जाता है कई बार। बट मैं आपको बताऊँ इस टाइम 16 GB, क्योंकि भाई देखो जितनी भी नैंड फ्लैश मेमोरी की जो स्टोरेज की जो ये आपका शॉर्टेज आई थी, तो उस वजह से क्या है कि जितने भी हायर VRAM वाले जो GPUs हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आया। दैट्स वाई 5090 की प्राइस आप देख रहे हो इतना महंगा हो गया भाई वो। और अब बात करते हैं गाइज यहाँ पर हमारी स्टोरेज के बारे में। स्टोरेज गाइज हमने यहाँ पर यूज़ करी सैमसंग की तरफ से उनकी 990 Pro 1 TB की Gen 4 M.2 NVMe SSD। इसके अंदर विंडोज चलने के बाद भी अच्छे गाइज स्टोरेज हमें देखने को मिल जाएगी। बाकी एट लास्ट बात करते हैं यहाँ पर हमारी पावर सप्लाई के बारे में। पावर सप्लाई गाइज हमने यहाँ पर गीगाबाइट की तरफ से उनकी P750 GM का यूज़ करा है, जो कि यहाँ पर हमारी फुली मॉड्यूलर यहाँ पर ये पावर सप्लाई रहती है। 80+ गोल्ड सर्टिफाइड रहती है, बढ़िया है। 750 वॉट्स विल बी मोर देन इनफ इस पीसी बिल्ड के हिसाब से। इनफैक्ट बाद में अल्ट्रा 7 पे भी अगर अपग्रेड करते हैं तो भी दिक्कत नहीं आएगी, फिर ग्राफिक्स कार्ड भी थोड़ा अपग्रेड करेंगे दिक्कत नहीं आएगी। बाकी बात करते हैं गाइज यहाँ पर अब हमारी कैबिनेट के बारे में। सो कैबिनेट गाइज जो हमने यहाँ पर इस पीसी बिल्ड में यूज़ करी है ये आ जाती है गाइज हमारी MSI की तरफ से, और उनकी वेलॉक्स 300R PZ वाइट कैबिनेट भाई बहुत सुंदर लगती है। प्लस भाई इसमें जो ये ट्विन ब्लेड वाले जो फैंस हैं ये हमें देखने को मिलते हैं, वो भी बड़े साइज़ के 200 mm के फैंस हैं आई गेस ये, या फिर 160 mm के हैं आई गेस, मतलब उसी के बीच में कुछ साइज़ है इसका, 170 भी हो सकता है, बट हाँ बड़े साइज़ के फ़ैन है, ठीक है। ट्विन ब्लेड में आता है ये, जिसकी वजह से एयर फ्लो और बेहतरीन यहाँ पर आपकी कैबिनेट के अंदर बनता है। रियर में एग्जॉस्ट के लिए आपको फ़ैन मिल जाता है। बढ़िया बात ये कि टॉप पर 360 mm का रेडिएटर आप माउंट कर सकते हैं। टाइप सी पोर्ट की कनेक्टिविटी मिलती है, फ्रंट में मैश मिलता है, इधर आपको टेम्पर्ड ग्लास मिलता है। मतलब ओवरऑल बिल्ड एंड फिनिश भाई पूरी ही कैबिनेट की बहुत ज़्यादा अच्छी है। प्लस एडिशनल अगर आपको फैंस लगाना चाहते हो तो आप साइड में और फैंस इसमें इंस्टॉल कर सकते हो। अभी उसमें जगह छोड़ रखी है कस्टमर ने, मतलब और फैन लगाना चाहे तो वो लगा सकते हैं इन फ्यूचर और अच्छे एयर फ्लो के लिए। प्लस GPU सपोर्ट, एंटी सैग ब्रैकेट हमें इसके अंदर प्री इंस्टॉल्ड मिल जाता है इस कैबिनेट में। सो डेफिनेटली आप थोड़ा खर्चा कर रहे हैं, थोड़ी सी ऊपर सीरीज की कैबिनेट है ये, तो डेफिनेटली फीचर्स भी आपको देखने को मिल रहे हैं एंड उस हिसाब से बिल्ड क्वालिटी भी देखने को मिल रही है। प्लस MSI जैसे एक बढ़िया ब्रांड की तरफ से आती है। बस तो गाइस यही तैयार हमारा पूरा पीसी बिल्ड। आपको कैसा लगा नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को कर लेना भाई सब्सक्राइब। मिलेंगे और वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के पीसी बिल्ड के साथ में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।